दोस्तों यह लड़का कचरे में कुछ ढूंढ रहा होता है, तभी इसको कचरे में एक टूटी हुई घड़ी मिलती है जो बिल्कुल बेकार होती है। फिर यह लड़का इस घड़ी को लेकर अपने घर जाता है। सबसे पहले यह लड़का इस घड़ी के टूटे हुए कांचों को बाहर निकाल देता है। फिर यह लड़का इस घड़ी को कुछ ऐसा बना देता है जिसे देखकर आपको अपनी आंखों पे विश्वास नहीं होगा। फिर यह लड़का एक प्लेट में पानी भरकर उसमें घड़ी को रख देता है। फिर ब्लीचिंग पाउडर डालकर इस घड़ी की सफाई करने लगता है। इस घड़ी के सारे खराब पार्टों को निकालने के बाद यह लड़का इस घड़ी में कुछ नई सुइयों को लगा देता है। दोस्तों जब तक यह लड़का इस नई घड़ी को बना रहा है तब तक आप सब्सक्राइब करो पहले। हाँ जल्दी करो, मुझे पता है कि आप लोग नहीं करते, वीडियो देखते हो लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते। लाल कलर का बटन नहीं से दबाओ, जल्दी दबाओ, जल्दी दबाओ, फिर मैं शुरू करूँ, दबा दो जल्दी। फाइनली दोस्तों यह लड़का इस पुरानी घड़ी को एक बिल्कुल नई शानदार घड़ी बना देता है जो बिल्कुल देखने में नई लगती है। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करके जरूर जाइएगा।